हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इतनी सारी हनी बीज यहाँ पे आई है और ये खुद ही आई हैं। मतलब इन्होंने ये चूज़ किया है कि ये यहाँ पे स्टे करेंगी और इनसे जो प्रोड्यूस होगा वो प्योर ऑर्गेनिक हनी होगा, क्योंकि यहाँ पे इतनी फ्लावरिंग सीजन है। आप देख सकते हैं कचनार यहाँ पे नीचे लगा है और स्प्रिंग सीजन है। विक्रांत, ये कैसे आप इनको स्टोर करोगे और कैसे रखोगे इनको? ये एक्चुअली खुद आई है, अब यहीं पे रहेगी ये। इनमें थोड़ा सा अंदर शहद लगा दिया जहाँ पे इन्होंने रहना था, ताकि ये अब यहीं पे रहे। अब ये खुद यहाँ पे नेचुरल हनी बनाएगी फूलों से, फूटियों से, और खुद तैयार होगा। नहीं तो ये कमरे में रहेंगी तो ये थोड़ी हार्मफुल नहीं होगी? नहीं, कुछ नहीं खाती है। मैं आके जाता हूँ। तो ये पहली बार आई कि पहले भी आई है इससे पहले? इससे पहले एक्चुअली ये माइग्रेट होके आती है, इन जंगलों में ये रहती है। नालों में जो जगह होती है, ठंडी ठंडी जगह जहाँ पे है, वहाँ पे रहेगी ये। और खुद वहीं पे जो जंगलों में फूल होते हैं, उगते हैं, गुलाब वगैरह जंगली, जितने उनसे शहद बनाती हैं। तो ये कितना हनी प्रोड्यूस कर सकती हैं? इसमें 2 से 3 लीटर निकल जाता है, जंगली जो होता है। 2 से 3। हाँ, थोड़ा रखना भी पड़ता है, पूरा नहीं हार्वेस्ट करते हैं, इनके लिए भी रखना पड़ता है। तो अगर अब आप इनके लिए यहाँ पे रखोगे इनको तो ये हर साल यहीं रहेंगी? हाँ जी। फिर चली जाएंगी जैसे अब ये कहीं और से आई है? नहीं, यहीं पे रहेगी ये। यहीं पे रहेगी। अब जैसे इनको पता लग गया ना इस साल यहाँ पे अच्छा है, तो अगली साल भी आएगी, और उससे अगले साल भी आएगी। अगर यहाँ पे किसी ने इनको डिस्टर्ब किया, सारा शहद निकाल दिया, बिल्कुल इनको खाने को कुछ नहीं छोड़ा, तो फिर इन भाग जाएगी। अच्छा, तो मतलब पूरा शहद ना निकाले, थोड़ा निकाले? थोड़ा सा निकालना है, जितना थोड़ा अपने यूज़ के लिए थोड़ा इनको रख देना है। तो आपने पहले भी निकाला है ये? हाँ जी, हम जंगलों में निकाल देते हैं यहाँ पे। तो क्या टेक्निक होती है इसकी निकालने की? इजी है, कुछ नहीं, थोड़ा सा धुआं करना है और थोड़ी पहचान होनी चाहिए कहाँ से काटना है, और बस थोड़ा बस ऐसे ही। तो इसका बी वैक्स भी होता है ना इसका? हाँ जी, पर वो अच्छा नहीं रहता, मतलब निकालना अच्छा नहीं रहता। इस उसमें वो रहती है इसकी जो सीड्स होंगे, मतलब नेक्स्ट जो जनरेशन वो होगी। रहेगी इसमें। अच्छा, पर फिर भी वैक्स निकलता तो है, वैक्स बिकता है, लोग बेचते हैं जो उसको। फार्मिंग करते हैं उसमें होता है वो। अच्छा। नेचुरली नहीं निकालना चाहिए ऐसे, ज़्यादा इनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए ना। जी। तो आप ये नेचुरल हनी यूज़ करते हैं? हाँ, हनी यूज़ करते हैं। तो कितना बिकेगा ये जो नेचुरल हनी प्रोड्यूस होगा? ये 1500 पर लीटर के हिसाब से। ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आप, ये भी एक नेचुरल तरीका जैसा पहले होता था। और अब ये चीज़ें देखने को नहीं मिल रही हैं, बट वी आर फॉर्चुनेट कि आज ये यहाँ पे आई है और आज ये अपने लिए जगह ढूंढ रही है। तो ये अंदर कहाँ जाएंगी? अंदर बनाया है इनके लिए। दिखा अंदर सकते हो? अभी नहीं, अभी थोड़ा एक बैटरी है ना, बाद में दिखा देंगे जब ये पूरे सेट हो जाएगी अंदर। तो फ्रेंड्स हम आपको वो भी दिखाएंगे थोड़ी देर में, जैसे ये सेटल हो जाएंगी। और जब इसका हनी प्रोडक्शन होगा तो काइंडली आप हमारे साथ इसकी वीडियो शेयर करना निकालने की। और ठीक है, फिर मुझे लगता है कुछ लोग तो आपसे ही रिक्वायरमेंट भेजेंगे कि हमें नेचुरल हनी चाहिए। यहाँ पे बहुत लोग निकालते हैं ना, बहुत है यहाँ पे। अच्छा। हर साल माइग्रेट होती है ये, यहाँ नहीं रहेगी, फिर यहाँ से चली जाएगी, अगली साल नेक्स्ट ईयर फिर आएगी। अच्छा, मतलब एक सीज़न छोड़ के एक आती हैं। सीजन छोड़ के आएगी। ठीक है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि विक्रांत ने नेचुरल इकोसिस्टम को कितने अच्छे से अंडरस्टैंड किया है, चाहे वो प्लांट्स हों, चाहे वो यहाँ के वर्ड्स हों, या फिर ये हनी बीज हों। और पूरा इसने नॉलेज लिया है, पूरा सिस्टम, क्योंकि ये यहीं पला बड़ा है, तो आई थिंक सब चीज़ों को बहुत अच्छे से जानता है। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो कुछ दिनों बाद का है, जब ये हनी बीज यहाँ पूरी तरह सेटल हो गई थी और उसके बाद यहाँ से हनी भी एक्सट्रैक्ट किया गया है, और उसके बाद की ये नेक्स्ट वीडियो है। और ये देख सकते हैं आप, फुली ऑर्गेनिक और प्योर नेचुरल हनी जो कि इनके हाइव से कलेक्ट किया गया है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ का जो हैबिटेट है बहुत ही नेचुरल है। और यहाँ पे अलग अलग तरह के फ्लावर जैसे कि पाजा, बसूटी, पियाँ, बरबरीस जिसको कि कसमले बोलते हैं, गरने और धावे, इतने सारे यहाँ पे वेजिटेशन है। तो यू कैन इमेजिन कि ये जो हनी होगा ये कितना न्यूट्रिशियस और मेडिसिनल होगा। फ्रेंड्स, मैंने वैसे भी फ़र्स्ट टाइम ये ऐसे हनी बी को आते हुए और अपना हाइव तैयार करते हुए देखा है। माइट भी आपने इसको पहले देखा होगा, बट दिस इज़ अ न्यू इन्फॉर्मेशन फॉर मी विच आई थॉट टू शेयर विद यू। आई होप दिस इन्फॉर्मेशन इज़ यूजफुल टू यू। थैंक यू।